दैत्य के हिस्से में आई। अंततः भगवान विष्णु के अंशांश अवतार धन्वंतरी अमृत कलश को लेकर समुद्र से प्रकट हुए। दैत्य अमृत के लिए परस्पर छीना झपटी करने लगे। भगवान ने सोचा कि इस अमृत को पीकर यदि दैत्य अमर हो गए तो लोगों को बहुत सताएंगे। भगवान ने झटपट सुंदरी मोहिनी को उद्धार किया और लटके हुए दैत्य बीच प्रकट हो गए। मोहिनी की अद्भुत उपाधि उठकर दैत्य अपनी अद्भुत हो गए। दैत्य ने मोहिनी को घेर लिया और पूछने लगे, देवी तुम कहां से आई हो, तुम्हारा घर कहां है, तुम्हारा विवाह हो गया है या नहीं। मोहिनी ने हंसते हुए कहा, मैं तो स्वेच्छाचारिणी हूं, मैं हर जगह आती जाती रहती हूं, मेरा कोई एक घर नहीं है, मेरे अनेक घर हैं, जो भी सच्चे हृदय से मुझसे प्यार करता है मैं उसी के घर में जाकर रहना शुरू कर देती हूं। सूर तुलसी तुका नामा कबीर नरसी आदि मेरे अनेक यार हैं, मैं इन सब के घरों में रहती हूं। मोहिनी भगवान ने देवताओं की ओर इशारा करके पूछा कि ये लोग कौन है और तुम्हारा इनसे झगड़ा किस बात से हो रहा है। दैत्यों ने कहा, हम सभी महर्षि कश्यप के बेटे हैं और परस्पर भाई भाई हैं। हम सभी ने मिलकर इस अमृत को समुद्र से प्राप्त किया है और हमारा झगड़ा इसी अमृत के लिए हो रहा है। जिस दैत्य के हाथ में अमृत का कलश था उसने वह कलश मोहिनी के हाथों में देते हुए कहा, अब तुम अपने हाथों से हम सब में इस अमृत को बांट दो ताकि हमारा परस्पर झगड़ा खत्म हो जाए। मोहिनी भगवान ने दैत्यों से पूछा, फिर कोई दूसरा उपद्रव खड़ा तो नहीं करोगे। दैत्यों ने कहा, हम तेरे आगे हाथ जोड़कर बैठेंगे, शांति से पिएंगे और झगड़ा बिल्कुल नहीं करेंगे। मोहिनी भगवान ने देवताओं और दानवों को अलग अलग दो पंक्तियों में बिठाया, चतुराई से सारा अमृत देवताओं को पिला दिया और खाली कलश दैत्यों के सामने रखकर झट अपना वास्तविक रूप बदल लिया। भगवान के सिर पर ना जूड़ा रहा, ना साड़ी और ना ही शरीर में स्त्रियों जैसे अंग रहे। सभी दैत्य चिल्लाने लगे, धोखा धोखा, हमारे साथ कपट किया गया है। दैत्य भगवान से कहने लगे, निर्लज विष्णु, तुम साड़ी और अंगिया पहनकर आए और हमारे सामने कमर हिला हिलाकर नाचते रहे, तुम्हें शर्म ही भी नहीं आई। देवता और दैत्य टुकर टुकर देखते ही रह गए और भगवान अपना काम करके सबके देखते देखते गर्व पर बैठ स्वधाम चले गए। श्री सुखदेव जी परिचित से कहते हैं, सभी दैत्य भगवान विष्णु के पक्षपात पर तिल मिला उठे और उन्होंने देवताओं के